अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तभी से ठीक है। मैं हाँ मलिक सफदराबाद से सरेद पे हो मेरा यूट्यूब चैनल मलिक MS ऑफिशियल जी। तो वीर गुड मॉर्निंग। आज सुबह सुबह का वक्त टाइम है तकरीबन 8:30 का। मैं चलता पिया आपके गाँव उथे वहीं ते माल जानवर वगैरह दुध चोवने तो वीर तुम मेरी वीडियो नाल जुड़े रह सो। तो उम्मीद है अज का विलाग तुहानू बड़ा ज़बरदस्त होने वाला है। अज एक मैं शहर वजना है, शहर वहीं ते एक पार्क में मेरे दोस्तों नाल मुलाकात होनी है। उस तुम मेरी वीडियो नाल जुड़े रह सो। इंशाल्लाह गपशप लाने का बड़ा मज़ा आसी जी। तो वीवर वीडियो शुरू करने तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो तो बात शुरू करें आज की मज़ेदार वीडियो। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज मेरा पहली दफा मोटरसाइकिल पे चला रहा ते आ उन्हें देख के चलाई मेरी। हाँ ना सर ओ ख्याल ना गेर काट पहले केक तो मार ले होना करे गेर ला ना कर गया पीछे रहे मैं मोबाइल रखे दे बेच वजदा पिया। अच्छा तेरा मोटरसाइकिल दार तो बजाते मेरा हाथ वजदा पिया रखे मोबाइल ये हाल। अच्छा छोटे छोटे बाल इन पे मेरे गाँव के हमसाए और जड़े मेरे गाँव जो आंदे नालू कुरान पढ़ने में पैन छोटे छोटे बाल ये देखो। रेडी बचाते रेडी बचाते रेडी बचाते गुड मॉर्निंग। चलो सही। अच्छा व्यूअर पहुँचे हैं हवेली। माल मेरा खड़ोता जानवर खड़ोते गाई गाई की नस्ल देखते दसा है भाई ये अच्छी है या क्या सूरत है। फार्मिंग गाई हैं पियाँ ये वच्छा है पिया वीवर ये वच्छा ये फ्रीजन नस्ल का वच्छा है पिया। ये फार्मिंग फ्रीजन क्रास नस्ल च गां है पई। वो पहली गां जी है इसे दी थी है वो वाली गां। एक वाली गां जी है एक असा अलहदा तो लई आई। ये वाला वच्छा जड़े है ये इसे काली गां है पिया। ये वाली मेमनी है पई। एक खड़ी है थई मेमनी
राती चीनी मेम नहीं है पैसे और लाया कुत्ते रोटी पा जोगी जोगी ये मेरा जोगी है कुत्ता है जरा मेरी हवेली की हिफाजत करेंदा है असा आप ही होने राती शाम वेले लेकिन मेरा कुत्ता जड़ा है ये बड़ा खबरदार है कुत्ता ये राती जड़ा है मेरे माल वगैरह की मेरी हवेली की हिफाजत करता है। अच्छा वीवर मैं जानवरों का दुध चोलवा उस तो बाद मिलते हैं सीधा शहर चलते इंशाल्लाह। आज की वीडियो बड़ी फैंटास्टिक होने वाली है तो उम्मीद करदा जो तुहानू बहुत मज़ा आती वीडियो मेरी स्किप नहीं करनी वीडियो नाल जुड़ा रहना है तो दोस्तों नाल तुहानू मिलाने सीधे चलते शहर। वेलकम बैक व्यूअर अस मेरे पे शहर ही ना कोई सब्जी लेने तो बाद कोई भी काम करने आओ यार आप ना शाका बड़ा आ है जे ले कोई याद है शाका कोई शाका और लेने सब्जी ले दो यार पहुंच गए हैं दुकान पे और दुकान तो लेने सब्जी ले तो तुम्हारा शेयर यार प्लीज यार अच्छा वो आखना चाहता है अस मटर लैने पे ते खावन आस्ते शै अच्छा सब्जी ले ली है सब्जी लेते हो मैंने घर बाजार हाँ हाँ अच्छा मेरे घर और आगू आते बने शक्करकंडी आई शक्करकंडी ले अच्छा मेरे घर सब्जी दे तो असा हुण मैंने पे घर सब्जी देते वाल वापसी आसूं ते शै लैसूं फिर सामान ते लेने शै लेते तो सामने शै लैसूं और बंदा आयो ते तुम्हारे सामने आओ तो सामने शै लैस तो सामने खासू जे खावणे 7 बिस्मिल्लाह आओ तुहानू इकट्ठे करासू और सलाम हो गया मुर्शिद अस्सलाम वालेकुम सलाम हो गया मुर्शिद यार सलन पे शकरकंडी लेने बंदा छिले शकरकंडी बढ़ाते वाता से खास हो तो ये खावणे ओदे साथ बिस्मिल्लाह यार ऐसे शकरकंडी ले ये जे खावणी है साथ बिस्मिल्लाह इदा असा तवात खांदे पाए मजेदार है व्यूअर वीआईपी बड़ी मजेदार है ये खावनी आओ नहीं तो मैं तो बस खांदा जो पिया वो देखो अच्छा व्यूअर शकरकंडी हो गई खत्म ते होड़ा समय पे घर कोई भी पे मिल जाए तो ठीक है। देखो व्यूअर मेरी वीडियो पूरी डिठी करो यार मैं हाथ बनेदा भी है मेरी वीडियो पूरी डिठी करो तो चैनल नु तो सब्सक्राइब करो और भी रिक्वेस्ट है तुम्हारी कितनी रिक्वेस्ट दो मेरे चैनल ते ने 1000 सब्सक्राइबर जल्दी करो तो बाद में पार्टी दे सकी एक वाली तो ना शेयर ही करे सु मैं देसू पक्की गाल पक्की मुके ना पिया नहीं मुकरना वीवर रिक्वेस्ट है भाई इन 1000 सब्सक्राइब देओ चाहते असा केक खाऊं ते केक काली पार्टी तो नाल शेयर करे सु सब 1000 सब्सक्राइबर मुकम्मल करो ते असा केक कटे सु ते तुम्हारे नाल शेयर करे सु ते ओ तो नहीं ऐसा करे ने वीडियो दा एंड
उम्मीद है तुम्हें सारी वीडियो अच्छी लगी है, और अच्छी लगी है सारे चैनल सब्सक्राइब कर लो। बात मिलते हैं अगली वीडियो नाल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, बाय बाय।